नमस्कार दोस्तों, बेस्ट यूट्यूब चैनल एग्ज़ाम स्टडी पर मैं बीरम सिंह आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे भारतीय रेलवे में जो 1,30,000 पदों की भर्ती खुली है उसके बारे में। जो पहला विज्ञापन रेलवे के द्वारा जारी किया गया है, सबसे पहले उसकी चर्चा करते हैं। दोस्तों, ये पूरा विज्ञापन जो है 73 पेज का है। यदि आप पूरा पढ़ने बैठेंगे तो आपको 2 से 3 घंटे इसको पढ़ने में लग जाएंगे, लेकिन हम 15 से 20 मिनट में इसे पूरा का पूरा सारांश आपको मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं। सबसे पहले पदों के नाम के बारे में बात करें तो एनटीपीसी यानी कि नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरी के अंतर्गत यह भर्ती खुली है और इसमें 12वीं पास विद्यार्थी भी आवेदन कर सकते हैं। अब हम देख लेते हैं महत्वपूर्ण तिथियां। 28 फरवरी को यह विज्ञापन जारी हुआ है। ऑनलाइन अप्लाई करने की शुरू की तिथि है 1 मार्च 2019 और लास्ट डेट है इसके लिए अप्लाई करने की 31 मार्च 2019 और शुल्क भुगतान करने की अंतिम तिथि है 5 अप्रैल 2019। फाइनल सबमिशन की तारीख है 12 अप्रैल 2019। तो यह सारा का सारा काम आपको अलग अलग तिथियों में करने की ज़रूरत नहीं है। आप आज ही फॉर्म भर सकते हैं, आज ही आप पेमेंट भी कर सकते हैं और आज ही आप आवेदन को अंतिम रूप से जमा भी कर सकते हैं। तो अंतिम तिथि का बिल्कुल भी इंतज़ार न करें। बात करें परीक्षा कब होगी, तो आपकी जो परीक्षा होनी है, पहली परीक्षा पहले चरण की, वह होनी है जून से सितंबर के बीच में। ये टेंटेटिव डेट है, आगे भी बढ़ाई जा सकती है, लेकिन कम से कम जून में यह परीक्षा होनी है। तो कम से कम 4 महीने आपके पास तैयारी करने के लिए है। 4 महीने में आप बहुत ही अच्छे से तैयारी कर सकते हैं। अब रेलवे ने पदों को 2 श्रेणियों में बांटा है। एक तो वो श्रेणी है जिसमें 12वीं पास लोग आवेदन कर सकते हैं। तो सबसे पहले उसकी बात कर लेते हैं। देखिए, 12वीं पास युवा जिन पदों के लिए आवेदन कर सकते हैं वे पद हैं कनिष्ठ लिपिक सह टंकक, लेखा लिपिक सह टंकक, कनिष्ठ समयपाल, ट्रेन लिपिक और वाणिज्य सह टिकट लिपिक। इन सभी के वेतनमान आप वीडियो को रोककर देख सकते हैं और पदों की संख्या भी आप वीडियो को रोककर देख सकते हैं। तो 12वीं पास के लिए कुल 10,628 पद फिलहाल है। इसमें आयु सीमा की बात की जाए तो 1 जुलाई 2019 की स्थिति में आपकी आयु 18 से 30 वर्ष के बीच में होनी चाहिए। अब हम उन पदों की बात करते हैं जिनमें 15वीं पास युवा आवेदन कर सकते हैं। तो इसके लिए आयु सीमा की बात पहले कर लेते हैं। 1 जुलाई 2019 को आपकी आयु 18 से 33 वर्ष के बीच में होनी चाहिए और आपको ग्रेजुएशन पूरा हो जाना चाहिए। कौन कौन से पदों में आप अप्लाई कर सकते हैं यदि आपने ग्रेजुएशन किया हुआ हो, तो यातायात सहायक, गुड्स गार्ड, वरिष्ठ वाणिज्य सह टिकट लिपिक, वरिष्ठ लिपिक सह टंकक, कनिष्ठ लेखा सहायक सह टंकक, वरिष्ठ समयपाल, वाणिज्य प्रशिक्षु और स्टेशन मास्टर। इन सभी पदों के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। आपकी उम्र 18 से 33 वर्ष के बीच होनी चाहिए। कुल पद है 24,649। इसमें भी सबसे ज़्यादा पद यदि किसी पद है तो स्टेशन मास्टर के सबसे ज़्यादा पद है 6,865। जो अभ्यर्थी निर्धारित योग्यता की अंतिम परीक्षा के परिणाम की प्रतीक्षा कर रहे हैं और उनका परिणाम अभी घोषित नहीं हुआ है तो उन्हें आवेदन नहीं करना चाहिए, वे इसके लिए एलिजिबल नहीं है। एक और महत्वपूर्ण बात इन्होंने दे रखी है कि जो भी डिटेल आप आवेदन में भरें उसमें 10वीं की जो अंक सूची होती है उसके हिसाब से ही अपना नाम, पिता का नाम और जन्म तिथि का उल्लेख करें। 10वीं 12वीं या 12वीं खास तौर पर। देखिए, आयु सीमा के संबंध में कंफ्यूजन ना हो, इसके लिए बहुत ही क्लियर इन्होंने देख रखा है कि यदि आप अनारक्षित श्रेणी के हो तो आपको 2 जुलाई 1989 से पहले पैदा नहीं होना चाहिए। यदि आप ओबीसी कैटेगरी के हो तो आपकी जन्म तिथि 2 जुलाई 1986 से पहले की नहीं होनी चाहिए। और यदि आप SC/ST कैटेगरी में आते हो तो आपकी जन्म तिथि 2 जुलाई 1984 से पहले की नहीं होनी चाहिए। और आप किसी भी कैटेगरी में आते हो 1 जुलाई 2001 के बाद पैदा होने वाले अभ्यर्थी इसके लिए पात्र नहीं है, क्योंकि इसके बाद यदि आप पैदा हुए हो तो आपकी आयु 18 वर्ष से
कम हो जाती है। इसके अलावा जो आयु सीमा में छूट दी जाती है भूतपूर्व सैनिक वगैरह को, वह नियमानुसार जैसे होती है वैसे ही होगी। यहाँ पर एक और महत्वपूर्ण बात यह है कि जो जनरल कैटेगरी के छात्र हैं उनको 10% आरक्षण का लाभ इस रेलवे भर्ती में मिलने वाला है, जो हाल ही में लागू हुआ है। उसके लिए कुछ योग्यता ये है कि आर्थिक रूप से पिछड़ा वर्ग के उम्मीदवार वे होते हैं जिनकी वार्षिक पारिवारिक आय ₹50,000 रुपये से कम हो। इसके अलावा और अभ्यर्थी इसके लिए पात्र नहीं होंगे। मतलब जनरल कैटेगरी के वे अभ्यर्थी जिनकी आय पूरे परिवार की वार्षिक आय 50,000 रुपये से कम हो, वे ही आर्थिक रूप से पिछड़ा वर्ग के लिए आरक्षण के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा और भी कुछ प्रतिबंध हैं। उनके पास 5 एकड़ या उससे ज़्यादा भूमि नहीं होनी चाहिए, 1000 वर्ग फीट या उससे अधिक का आवासीय फ्लैट नहीं होना चाहिए। ये जो भी जानकारी है आप वीडियो को रोक करके पढ़ सकते हैं। अब बात करते हैं भर्ती प्रक्रिया क्या रहेगी। तो देखिए, रेलवे में जो परीक्षाएं होती है उनमें 2 से 3 टेस्ट होते हैं। एक तो आपका प्री होता है, दूसरा होता है आपका मेंस, और तीसरा होता है टाइपिंग टेस्ट या फिर CBAT। CBAT का मतलब होता है कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट। तो इस प्रकार से कुछ पदों के लिए 2 परीक्षाएं होती है, कुछ पदों के लिए 3 परीक्षाएं होती है। तो पहली परीक्षा जो रहती है वो सभी उम्मीदवारों के लिए, सभी पदों के लिए समान रहती है। उसका सिलेबस यहाँ पर दिया हुआ है। देखिए, सामान्य जागरूकता के यानी कि करंट अफेयर्स और जीके के 40 प्रश्न पूछे जाएंगे, गणित के 30 प्रश्न और सामान्य बुद्धि और तर्क शक्ति यानी रीजनिंग के 30 प्रश्न। इस प्रकार से कुल 100 प्रश्न रहेंगे और इसके लिए आपके पास टाइम रहेगा 1.5 घंटे का, यानी कि 90 मिनट का। 90 मिनट में आपको 100 प्रश्न करने रहते हैं। तो रेलवे में सबसे कठिन चीज़ यही होती है कि एक तो आपके पास समय कम होता है, दूसरा इसमें नेगेटिव मार्किंग होती है, और नेगेटिव मार्किंग बैंक से और अन्य सभी परीक्षाओं से ज़्यादा होती है। यदि आप 3 प्रश्न गलत कर देते हैं तो आपका 1 नंबर काट लिया जाता है, माइनस कर दिया जाता है। इसलिए आप तुक्के बिल्कुल न लगाएं। तुक्के करने वाले को हमेशा इसमें नुकसान ही होता है, और उसका जो यदि आपने 10 प्रश्न सही भी किए हुए हैं तो भी आपका माइनस में चला जाएगा, और आपके माइनस में भी अंक इसमें आते हैं। पहले चरण के बाद में दूसरे चरण की परीक्षा होगी, उसमें भी आपको 90 मिनट का समय रहेगा, लेकिन प्रश्नों की संख्या ज़्यादा रहेगी। प्रश्न इसमें रहेंगे 120, और इसमें सामान्य जागरूकता का पोर्शन इन्होंने बढ़ा दिया है। देखिए, जनरल अवेयरनेस के 50 प्रश्न पूछे जाएंगे, गणित के 35 और सामान्य बुद्धि और तर्क शक्ति के 35। तो सबसे ज़्यादा अच्छे तरीके से आपको तैयारी करनी है जनरल नॉलेज और ख़ास तौर पर करंट अफेयर्स की। सामान्य जागरूकता में करंट अफेयर्स के क्वेश्चन सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं। इसके अलावा इनमें न्यूनतम कट ऑफ का भी प्रावधान है। जनरल कैटेगरी के उम्मीदवारों को कम से कम 40%, OBC वालों को 30%, SC वालों को 30% और ST वालों को कम से कम 25% अंक लाना अनिवार्य है। विकलांग व्यक्तियों के लिए 2% की छूट प्रदान की जाएगी सभी कैटेगरी में। जैसा कि मैंने आपको बताया कि 2 से 3 परीक्षा रेलवे में होती है, पहली प्री, उसके बाद मेंस, और यदि आपने यातायात सहायक और स्टेशन मास्टर का विकल्प चुना है तो आपकी तीसरी परीक्षा होगी CBAT यानी कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट की। और कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट में एक और चीज़ इम्पोर्टेंट है कि आप किसी भी कैटेगरी में आते हो, लेकिन उम्मीदवारों को अर्हता प्राप्त करने के लिए प्रत्येक टेस्ट बैटरी में कम से कम 42 अंकों का T स्कोर प्राप्त करना अनिवार्य होता है। तो यहाँ पर आपका आरक्षण काम नहीं करता है, लेकिन इससे आपको डरना नहीं है, क्योंकि स्टेशन मास्टर यातायात सहायक मेरिट सूची केवल CBAT में अर्हता प्राप्त करने वाले उम्मीदवारों की बनाई जाती है, और इसमें जो आपकी द्वितीय चरण की CBT होती है, कॉमन टेस्ट होता है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, उसमें प्राप्त अंकों को आपको 70% वेटेज मिलता है, और CBAT में प्राप्त अंकों का वेटेज रहता है 30%। तो आपको उससे ज़्यादा डरना नहीं है। प्री और मेंस की अच्छे से तैयारी करेंगे तो वह भी आपकी आसानी से निकल जाएगी। अब किन किन पदों के लिए टाइपिंग टेस्ट होना है वह भी देख लीजिए। तो वरिष्ठ लिपिक सह टंकक, लेखा लिपिक सह टंकक, वरिष्ठ समयपाल, कनिष्ठ लिपिक सह टंकक, लेखा सहायक सह टंकक, कनिष्ठ समयपाल के पदों के लिए अर्हक प्रकृति की टंकन कौशल परीक्षा होगी। तो इन
पदों के लिए टाइपिंग टेस्ट होगा। टाइपिंग टेस्ट के अंक मेन एग्जाम में नहीं जोड़े जाते हैं, मेरिट सूची में नहीं जोड़े जाते हैं, केवल ये क्वालिफाइड नेचर की होती है। इसमें आपको हिंदी की आपकी टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए 25 शब्द प्रति मिनट और अंग्रेजी में आपकी टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए 30 शब्द प्रति मिनट। यहाँ पर विभिन्न पदों के लिए कौन कौन सी परीक्षा होगी उन्हें आप वीडियो को रोक रोक कर देख सकते हैं। देखिए मैं आप वीडियो को आगे बढ़ा रहा हूँ, इससे पहले आप पढ़ना चाहे तो पढ़ लीजिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं सभी पदों के लिए कौन कौन सी परीक्षा होनी है। यदि आपके मन में कोई भी चीज़ समझ में नहीं आ रही है, कोई सवाल है, तो आप कमेंट करके निश्चित तौर पर पूछ सकते हैं। मैं बहुत ही आसान भाषा में उसका जवाब आपको कमेंट का रिप्लाई करके दे दूंगा। देखिए आवेदन भरने से पहले इन बातों का ध्यान रखने कि आपको 3 चीज़ें चाहिए रहेगी। आपका रंगीन फ़ोटो, हस्ताक्षर और SC/ST कैटेगरी में आते हो तो SC/ST का जाति प्रमाण पत्र। इसके लिए साइज यहाँ पर दे रखी है। फ़ोटो की साइज होनी चाहिए 20 KB से 50 KB। साइन की साइज होनी चाहिए 10 KB से 40 KB। और SC/ST का जो प्रमाण पत्र होता है उसकी आपकी साइज होनी चाहिए 50 KB से 100 KB। सारी की सारी इमेजेस आपको JPEG फॉर्मेट में ही स्कैन करनी है, इस बात का विशेष ध्यान रखें। यहाँ पर एक और चीज़ ध्यान देने की ये है कि इस परीक्षा में आपका पैसा वापस भी कर दिया जाएगा परीक्षा देने के बाद में। तो आपसे फॉर्म में बैंक अकाउंट का विवरण मांगा जाएगा। उसमें आपको अकाउंट नंबर, लाभार्थी का नाम, IFSC कोड देना है। आप अपना खुद का IFSC कोड भी दे सकते हैं और आपके किसी परिचित का IFSC कोड भी दे सकते हैं, अकाउंट नंबर दे सकते हैं। उसमें आपका पैसा आ जाएगा, लेकिन पैसा तब आता है जब आप परीक्षा को दे देते हैं। मैंने परीक्षा दी थी इससे पहले, तो मेरे अकाउंट में यह पैसा मेरा वापस आ चुका है। फ़ोटो के बारे में मुख्य निर्देश देख लीजिए। फ़ोटो आपका जो है वो रंगीन पासपोर्ट फ़ोटो होना चाहिए, सफ़ेद हल्के रंग की पृष्ठभूमि कहते हैं बैकग्राउंड को। तो बैकग्राउंड या तो सफ़ेद हो या फिर हल्के रंग का हो। उसका आकार और ये सब कुछ जानकारी आप वीडियो को रोककर देख सकते हैं। फिलहाल आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर एक और चीज़ इन्होंने ध्यान देने योग्य ये है कि कम से कम 12 कापियाँ आप फ़ोटो की रखें, ताकि भर्ती प्रक्रिया के दौरान जब भी आवश्यक हो उन फ़ोटो की फ़ोटो कापियाँ, उनकी प्रतियाँ, मतलब जो भी फ़ोटो आप लगाए उनकी 12 फ़ोटो आप बनवा लें। कम से कम 12 फ़ोटो अपने पास रखें, जो कि आगे आपके काम आएंगे आगे के चरणों में। और एक पैराग्राफ आपको बनना रहेगा जब आप फॉर्म भरेंगे, तो उस पैराग्राफ को आप रनिंग हैंड राइटिंग में भरें। पहली ABCD के अक्षरों का प्रयोग नहीं करना है, अंग्रेजी में भरते हैं तो। और एक और चीज़ महत्वपूर्ण यहाँ पर इन्होंने दी है कि सफ़ेद कागज पर काले रंग की स्याही से भरे। काला कहते हैं ब्लैक पेन, ना कि ब्लू को। ब्लू से नहीं बनना है, ब्लैक पेन से बनना है। ये जो घोषणा आपको दे रखी है, ये घोषणा आपको भरनी रहेगी। इसे आप हिंदी या अंग्रेजी में जैसा भी आप चाहे भर सकते हैं। आवेदन जमा करने से पहले यहाँ पर एक क्लिक करने के लिए एरो का साइन आता है, वहाँ पर आपको क्लिक करना होगा। उसके बाद ही आवेदन जमा होंगे। आवेदन में आप सुधार भी कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपको अतिरिक्त शुल्क लगेगा, तो कोई मतलब नहीं है। आप ऐसा करें ही क्यों कि आपको सुधार करवाना पड़े। और आप जब आवेदन करेंगे तो आपको पंजीकरण संख्या और पासवर्ड मिलेगा, तो आप उसे ज़रूर कहीं पर लिख लें सुरक्षित रूप से, जो कि आपको बाद में काम आएगा। कुछ विद्यार्थी रेलवे भर्ती के संबंध में शिकायत करते हैं कि सर हमने फॉर्म भरा था लेकिन हमारा अभी तक एडमिट कार्ड ही नहीं आया। तो आप एडमिट कार्ड का डाक से मिलने का इंतज़ार नहीं करें। डाक से एडमिट कार्ड नहीं भेजा जाता है, ऑनलाइन ही एडमिट कार्ड आपको निकालना रहेगा कंप्यूटर वाले के पास जाकर। देखिए किस पद के लिए कौन सी योग्यता मांगी गई है, एक बार मैं आपको बता देता हूँ। आपको स्क्रीन पर मुझे पता है सही से नहीं दिख रहा होगा, तो मैं जो बता रहा हूँ वह आप सुन लीजिए। वाणिज्य प्रशिक्षु के लिए देखिए जिन जिन पदों के लिए स्नातक मांगी है वो पद मैं आपको एक मुश्त बता देता हूँ। वाणिज्य प्रशिक्षु, स्टेशन मास्टर, गुड्स गार्ड, वरिष्ठ कनिष्ठ लेखा सहायक सह टंकक, वरिष्ठ लिपिक सह टंकक,
वरिष्ठ वाणिज्य सह टिकट लिपिक, वरिष्ठ समयपाल और यातायात सहायक। इन सभी पदों के लिए 15वीं पास मांगा है और बाकी जो भी पद बचे हैं उनके लिए 12वीं पास मांगा है। 12वीं पास विद्यार्थी किन किन पदों के लिए अप्लाई कर सकते हैं देखिए, वाणिज्य सह टिकट लिपिक, लेखक लिपिक सह टंकक, कनिष्ठ लिपिक सह टंकक, कनिष्ठ समयपाल और ट्रेन लिपिक। इन सभी पदों के लिए 12वीं पास विद्यार्थी अप्लाई कर सकते हैं। अब शैक्षणिक योग्यता देखने के बाद हम बात करते हैं कि किस रेलवे भर्ती बोर्ड में कितने पद के लिए भर्ती होना है। तो आरआरबी इलाहाबाद की बात करें तो कुल 486 पदों के लिए भर्ती होना है, जिसमें एससी के 132, एसटी के 63, ओबीसी के 246, ईडब्ल्यूएस यानी इकोनॉमिक वीक जो है, मतलब आप समझ गए होंगे, सामान्य श्रेणी के जो 10% आरक्षण वाले विद्यार्थी हैं उनके लिए 97 पद है। इस प्रकार आरआरबी अहमदाबाद में कुल 1024 पद हैं। बाकी वीडियो को रोककर आप इनके बारे में अलग अलग डिटेल देख सकते हैं। बात करें आरआरबी अजमेर की तो इसमें कुल 756 पद है। वीडियो को रोककर हर एक पद के बारे में डिटेल आप देख सकते हैं। आरआरबी इलाहाबाद में कुल 4099 पद हैं। वीडियो को रोककर आप जानकारी देख सकते हैं। फिलहाल आगे बढ़ते हैं। आरआरबी बेंगलोर में कुल 2470 पद हैं। वीडियो को रोककर आप जानकारी डिटेल में देखें। आरआरबी भोपाल, ये मेरा गृह क्षेत्र है तो यहाँ के बारे में मैं बात करूँगा। देखिए, जनरल के 394 पद है, एससी के 148 पद है, एसटी के लिए 79 पद है, ओबीसी के लिए 268 पद है और ईडब्ल्यूएस के लिए 108 पद है। आरआरबी भोपाल में कुल 997 पद हैं। आरआरबी भुवनेश्वर में कुल 498 पद है। यहाँ अप्लाई करना चाहे तो आप यहाँ की डिटेल जानकारी वीडियो को रोककर देख सकते हैं। आरआरबी बिलासपुर में कुल 1207 पद है। वीडियो को रोककर आप जानकारी डिटेल में देख सकते हैं। चंडीगढ़ आरआरबी में 2483 पद है। तो इसमें छोटा सा चंडीगढ़ एक छोटा सा राज्य केंद्र शासित प्रदेश है, लेकिन 3 मुख्यालय यहाँ पर है। ये केंद्र शासित प्रदेश भी है, पंजाब और हरियाणा दोनों की राजधानी भी है। तो चंडीगढ़ में कुल 2483 पदों के लिए भर्ती खुली है चंडीगढ़ आरआरबी में। चेन्नई आरआरबी में 2694 पद है। वीडियो को रोककर आप जानकारी देख लीजिए। आरआरबी गोरखपुर में 1298 पदों के लिए भर्ती खुली है। आरआरबी गुवाहाटी में 851 पदों के लिए भर्ती खुली है। आरआरबी जम्मू और श्रीनगर में 898 पदों के लिए भर्ती खुली है। आरआरबी कोलकाता में 2949 पदों के लिए भर्ती खुली है। तो आरआरबी कोलकाता में रिक्तियों की संख्या काफ़ी ज़्यादा है। आरआरबी मालदा में 1043 पदों के लिए भर्ती खुली है। आरआरबी मुंबई में 3665 पदों के लिए भर्ती खुली है। तो यदि किसी आरआरबी में सबसे ज़्यादा भर्ती खुली है तो वह खुली है आरआरबी मुंबई में। लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि आप आरआरबी मुंबई में फॉर्म डालेंगे तो आपका सिलेक्शन जल्दी हो जाएगा, क्योंकि जहाँ पर ज़्यादा भर्ती खुलती है वहाँ पर लोग अप्लाई भी ज़्यादा करते हैं, जैसा कि आप अप्लाई करना चाहते हैं। आरआरबी मुजफ्फरपुर में 329 पदों के लिए भर्ती खुली है। आरआरबी पटना में 1039 पदों के लिए भर्ती खुली है। आरआरबी रांची में 1386 पदों के लिए भर्ती खुली है और आरआरबी सिकंदराबाद में 3234 पदों के लिए भर्ती खुली है। आरआरबी सिलीगुड़ी में 443 पदों के लिए। आरआरबी तिरुवनंतपुरम में 35,277 पदों के लिए। अरे नहीं, ये 35,277 कुल ग्रांड टोटल है। आरआरबी तिरुवनंतपुरम में 897 पदों के लिए भर्ती खुली है। तो यह थी दोस्तों कुल 35,277 पदों के बारे में भर्ती की जानकारी। फिलहाल एक ही विज्ञापन रेलवे भर्ती बोर्ड द्वारा जारी किया गया है। अन्य विज्ञापन भी जारी होने हैं। तो कुल 1 लाख पद और रेलवे की ओर से आने वाले हैं। उनके बारे में हम चर्चा करेंगे जबकि रेलवे भर्ती बोर्ड द्वारा विज्ञापन जारी कर दिया जाएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। दोस्तों, यदि आपको यह वीडियो उपयोगी लगे तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें। आपके लाइक करने से हमें अच्छा लगता है। और आपके जो भी दोस्त हो, जो भी बेरोजगार युवक हो, उनको शेयर ज़रूर कर दें
ताकि कुछ लोगों को तो कम से कम रोज़गार मिले। यदि आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि आपका जो जनरल अवेयरनेस का पेपर का वेटेज है वो इसमें सबसे ज़्यादा है और जनरल अवेयरनेस की तैयारी मैं बहुत अच्छी तरीके से इस चैनल पर आपको करवाने वाला हूँ। तो बिल्कुल मुफ्त में आपकी तैयारी जनरल अवेयरनेस की हो जाएगी। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।